अगर आपको परसिस्टेंट कफ है यानी लगातार खांसी है 2 हफ्ते तक, आपको लो ग्रेड फीवर है यानी हल्का बुखार, आपको लॉस ऑफ एपिटाइट हो रहा है यानी भूख का ना लगना, आपको मुसलसल फटीग महसूस हो रही है यानी थकावट का होना, आपके जिस्म में मुख्तलिफ हिस्सों पर छोटी छोटी गिल्टियाँ यानी लिम्फ नोड्स अपेयर हो रहे हैं, आपको लगातार वेट लॉस यानी आपके वज़न में कमी आ रही है, तो ये सारी अलामात हैं एक बीमारी की जिसको कहते हैं ट्यूबरक्लोसिस। ये फैलता है मायोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से। तो इन अलामात की सूरत में आपको अपनी टीबी की तशखीस ज़रूर करवानी चाहिए। इस टीबी के बारे में मज़ीद जानने के लिए हमारे वीडियो के लिंक पर क्लिक कीजिए और मज़ीद जानिए। थैंक यू।